वीवर्स, कल मैंने एक डीसी वॉशिंग मशीन की वीडियो अपलोड की थी। उसमें दो चीज़ें मिस थी। एक तो प्राइस मैंने आपको नहीं बताई, दूसरा मैंने ये डीसी मशीन जो है ना बैटरी पे चलती हुई नहीं दिखाई। तो आज ये दोनों चीज़ें आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ये डीसी मशीन है, आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही वायर आ रही है बैटरी के अंदर से और मशीन में जा रही है। अभी मैं आपको चलता हुआ भी दिखाता हूँ। पहले मैं आपको ये फंक्शन बता दूँ। एक तो ये टाइमर इसका ये बिल्कुल काम करता है, टाइमर पे अभी लगी हुई है। मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊं, करीब लाएं जी। इसमें डबल ऑप्शन है, वन वे पे भी काम करता है, टू वे पे भी काम करता है। अभी मैं आपको वन वे पे चला के दिखा रहा हूँ। ये देखें, अक्सर आपने देखा होगा ये जो मशीनें होती हैं ना डीसी, इनके ये सिलेक्टर काम नहीं कर रहे होते। अभी ये मैंने टू वे पे कर दिया है, टू वे पे चल रही है। अब प्राइस की बात कर लेते हैं। इसमें दो तरह की मशीन्स हैं, एक मेटल के अंदर मिलेगी, एक स्टील के अंदर मिलेगी। मेटल वाली 19,500 रुपये की मिलेगी और ये स्टील वाले 21,500 रुपये की मिलेगी। मजीद मालूमात के लिए रब्ता करें 03008649 021।